दोस्तों ये आपका घर लूटने नहीं आते, बल्कि इनको सिर्फ आपसे 2 रोटी चाहिए होती है, क्योंकि ये गाय या भैंसों की तरह घास नहीं खा सकते, इसलिए ये इंसानों के ऊपर ही डिपेंड करते हैं। और जो भी लोग इनकी सेवा करते हैं, इनको रोटी देते हैं, दूध देते हैं, उनको ही पता है कि